हेलो गाइज, हम हैं अभी सूरत रेलवे स्टेशन पे और मेरे साथ है नरेश भाई। हम सूरत से जा रहे हैं रांची के लिए और वहाँ पे शादी है, शादी प्रोग्राम में। तो अभी फ़िलहाल हम सारे बाराती अंदर बैठे हैं। अभी ट्रेन रवाना नहीं हुई है, कुछ ही टाइम में रवाना होने वाली है। और हमारी टीम में है मेरे साथ ये भवानी भाई, राजेश भाई, नूतन भाई जी, जतिन भाई और एंजॉय कर रहे हैं। फ़िलहाल ट्रेन रवाना नहीं है, कुछ ही टाइम में रवाना होने वाली है और हम आगे वहाँ जाके आपको अपडेट देते रहेंगे। और नेक्स्ट आप पूरा वीडियो देखते रहना, मतलब ताकि अच्छा सा एंजॉय जो हम एंजॉय करेंगे वो देखेंगे। थैंक यू। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करते रहना और वीडियो पूरा देखना। हेलो गाइस, फिर से स्वागत है आपका। और हम फ़िलहाल हैं सूरत रेलवे स्टेशन पे। घड़ी में बज गई है 2:16 और हमारी ट्रेन रेडी है। ये हमारा डिब्बा है और सभी साथी अलग अलग डब्बे में बैठे हैं। मैं और भवानी दोनों साथ में हैं। हम जा रहे हैं रांची के लिए, वहाँ पे शादी अटेंड करनी है प्रसून भाई की। और दूल्हे राजा कहीं बैठे हैं डब्बे में। फ़िलहाल हम बस ट्रेन रवाना होने का इंतज़ार कर रहे हैं। I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never. हेलो, हम फ़िलहाल छत्तीसगढ़ से अब उड़ीसा राज्य में प्रवेश कर चुके हैं। और फ़िलहाल ये थोड़ा जंगली एरिया है, मतलब पूरा विस्तार है, जंगली विस्तार है। आपको मैं बता देता हूँ जंगल। हेलो गाइस, ये है छत्तीसगढ़ से हम फ़िलहाल अभी प्रवेश किए हैं उड़ीसा के मतलब एरिया में, बॉर्डर से पार अंदर हो गए हैं। और ये है उड़ीसा के जंगल, बहुत शानदार जंगल है जिसमें सबसे ज़्यादा महुआ के पेड़ है। और एक ये कौन सा पेड़ है, साल के पेड़ है। और इसके अंदर बहुत सारी खदानें भी आ रही हैं कोयला की और लोहा इसक की नहीं शायद। और ये हम फ़िलहाल एंजॉय कर रहे हैं बैठे बैठे यहाँ बाहर, और काफ़ी अच्छा लग रहा है। लेकिन गर्मी बहुत है और मौसम का आगमन
हो चुका है। इधर बारिश भी कहीं कहीं हो गई है और इधर भी शायद शाम तक हो सके ऐसा मौसम है। बहुत गर्मी लग रही है, उमस है ज़्यादा। तो आगे अपडेट देते रहेंगे। थैंक यू। इतना सारा कोयला पड़ा है छत्तीसगढ़ में, फिर भी ये सरकार यहाँ दे नहीं रही है और हमारे राजस्थान वाले साले फापे मार रहे हैं। और यहाँ पे देखो इतने बड़े बड़े गोदाम है कोयला के। हाँ, यहाँ कोयले की पूरी यानी कोई मतलब भाव ही नहीं बुझ रहा यार, चोरी कर ले लाएगा। खूब कोयला पड़ा है यहाँ पे। ये रही दूल्हे की गाड़ी और ये रहे भाई कैमरामैन, पीछे ये रहे दूल्हा और इधर है हमारी गाड़ी बाराती। और बस हम दुल्हन के घर जाने के लिए रवाना हो चुके हैं और लगभग सभी बाराती आ गए हैं। इधर पीछे हमारी टीम बैठी है। अब बस रवाना ही होने वाले हैं यहाँ से। ज़्यादा दूर नहीं है लेकिन गाड़ियाँ आई हैं और बैठ के जाएंगे। आगे शादी की अपडेट देते रहेंगे, तब तक देखते रहिएगा। धन्यवाद। एमपी में टच करा। टाइम हो चुका है रात के 2:30 बज गए हैं और हमारी बारात अब फिलहाल होटल से रवाना हो रही है दुल्हन के घर जाने के लिए। फिलहाल हम यहाँ बैठे हैं और ये हमारी गाड़ी आ गई है और बैठने वाले हैं। और वो राजा इधर कहीं